नमस्कार फ्रेंड्स, हर हर महादेव। तो फ्रेंड्स, आज मेरे पास ये हीरो की बाइक है। इसमें जो है मुझे जो इसका सेंटर स्टैंड है वो डालना है। मैंने सोचा क्यों ना इसका एक वीडियो आपके साथ बनाया जाए, इसको कितनी आसानी से डाला जा सकता है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले इसका जो साइलेंसर है उसको आप उतार लें। तो अब आपको देखना है यहाँ पर ये जो हिस्सा है इस हिस्से को आपको काटना है। आप आरी के साथ काट सकते हैं, लेकिन मेरे पास ग्राइंडर है तो मैं इसके साथ ही काटूंगा। पहले मैं इसको बीच से काटता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, उसका फ़ायदा मुझे ये होगा, जब मैं इसको साइड से काटूंगा तो ये मेरा जो इसमें ग्राइंडर में जो ब्लेड डला है वो ब्लेड नहीं टूटेगा। और मैं आपको एक बात और कहना चाहूँगा, जब भी आप ग्राइंडर का इस्तेमाल करें तो कृपया अपनी आँखों पर चश्मे ज़रूर लगा लें, क्योंकि कई बार ये ब्लेड टूट जाता है या फिर इसके जो कण हैं वो आँखों में गिर जाते हैं, जिससे आपकी आँख जो है वो डैमेज हो सकती है। तो फ्रेंड्स देखिए, आधी पिन कट चुकी है, जो हमारा ब्लेड है वो भी पूरा सेफ है। ठीक है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं जो पिन है मैंने पहले बीच से काटी थी। ये जो पिन है फ्रेंड्स, ये जब हमारी बाइक जो होती है वो कई सालों तक चलती रहती है, उसमें जो है ये जाम हो जाती है, ये जो स्टैंड के बीच में निकल नहीं पाती, इसलिए हम इसको काटना पड़ता है। ज़्यादातर बाइक में, कुछ बाइक में बाहर भी आ जाती है, वो ज़्यादातर बाइक में काटनी ही पड़ती है। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये जो बाहर की जो कैप थी इस पिन की, वो कैप कट चुकी है। अब आप इसको हाथ से पकड़कर बाहर निकाल सकते हैं, बिल्कुल नहीं फंसेगा ये। देखा कितनी आसानी से बाहर आ गया। आपका आधा काम तो यहाँ पर निमट चुका है। अब आपको करना क्या है, ये जो आपको दूसरा हिस्सा दिखाई दे रहा है दूसरी साइड में जहाँ पर पिन फंसी हुई है, आपको यहाँ पर कुछ पैचकस वगैरह लेके आपको वहाँ पर 2-3 चोट मारनी पड़ेगी, ताकि जो पिन है वो वहाँ से भी निकल सके। ठीक है फ्रेंड्स, कुछ मैकेनिक भाई इस पिन को वेल्डिंग से कटवा देते हैं, कुछ बीच से काटते हैं, कुछ अलग अलग तरीका है, लेकिन मैंने ये तरीका सबसे आसान लगा, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ शेयर किया जाए। देखिए फ्रेंड्स, उधर से 2-3 चोट में ही वो पिन निकल गई। और अब इसको आप थोड़ा तिरछा करें या फिर बाइक को थोड़ी सीधी करें और इसको निकाल लें। देखिए फ्रेंड्स, कितनी आसानी से ये जो स्टैंड था वो बाहर आ गया। इस तरह आप इसको बाहर निकाल सकते हैं। अब आप ये जो आपकी ये जो चेसी है उसकी जो पत्ती मुसी है उसको थोड़ा सीधा कर लें। ठीक है फ्रेंड्स, और ये दूसरी साइड से भी थोड़ी हमने इसको चोट मारी है तो उसको भी हमें थोड़ा सीधा करना पड़ेगा। इस तरह आप उस पर भी थोड़ी सी चोट लगा लें ताकि वो सीधी हो जाए, चोट आराम से मारें। ओके फ्रेंड्स, अब ये जो स्टैंड है इसको उसके बीच में इस तरह फंसाएं, और यदि थोड़ा गैप हो तो यहाँ पर चोट मार लें ताकि पिन आसानी से इसमें फिट हो सके। आप पिन पर ग्रीस लगाएं, ग्रीस लगाना बहुत ज़रूरी है ताकि ये जो स्टैंड है वो इसके बीच में जाम ना हो। अब इसको आप पिन को सीधी ठोकाई कर दें। अब इसको मेन स्टैंड पर लगाएं। अब अगली समस्या जो होती है एक मैकेनिक के लिए, वो जो इसका मेन स्टैंड में जो स्प्रिंग डलता है वहाँ पर आती है। कुछ मैकेनिक लोग तो जो स्टैंड में स्प्रिंग डलता है उसको एक क्लच की तार वगैरह डाल के खींचते हैं, 1 या 2 व्यक्ति, तब जाके स्टैंड में स्प्रिंग डलता है। लेकिन मैं आपको एक आसान तरीका दिखाता हूँ कैसे आप इसको डाल सकते हैं। जो उसका स्प्रिंग है वहाँ पर आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। तो अलग अलग मैकेनिक की अलग अलग थ्योरी होती है, मैं किस तरीके से डालता हूँ मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले आप क्या गलती कर देते हैं, कई बार जो स्प्रिंग है उसको ऊपरली साइड में पहले फंसा देते हैं और बाद में नीचे फंसाते हैं। ये बहुत बड़ी गलती है, इस तरह ना करें फ्रेंड्स। सबसे पहले स्टैंड का जो स्प्रिंग है वो नीचे फंसाएं। ठीक है फ्रेंड्स, ये हीरो वाली बाइक में यही गलती कर देते हैं कई बार। और उसके बाद आप एक पैचकस लें जो थोड़ा मोटा हो। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह का पैचकस, और उसके साथ इसको आसानी से देखिए, मैं आपके सामने दिखाता हूँ, इसको फंसाकर कितनी आसानी से स्प्रिंग डल जाता है। तो इस तरह मेरे मैकेनिक भाई इस स्टैंड को और स्प्रिंग को डाल सकते हैं। ओके फ्रेंड्स।